हर हर नाम धर सोई, ज्यों पावै त्यों राख मेरे साहिब। मैं तुद बिन अवर ना कोई। जीता समुंद सागर नील भरिया, तेते अवगुण हमारे। दया करो किछ मेहर उपाओ, डुबदे पत्थर तारे। जीड़ा अगन बराबर तपै, पीतर वगै काती। प्रणवत नानक हुकम पछाणै, सुख होवै दिन राती। दंडौत बंदन अनक बार, सर्व कला समरथ। डोलन ते राख हो प्रभु, नानक दे कर हथ। धन सतगुरु श्री गुरु ग्रंथ साहिब महाराज जी दे पावन हजूरी अंदर सुभाईमान गुरु प्यारे परम सत्कारयोग सत्संगी जनों, अमृत वेले दीवाना दी आप हाजरियां पा रहे हो। बहुत प्यार भावना विच आप जी ने हजूरी रागी जत्था भाई साहब जी सहजदीप सिंह ते उन्हां दे साथियां पासों रस भिन्ना कीर्तन सरवण कीता है। आओ हुण टोडी राग दे अंदर धन सतगुरु श्री गुरु अर्जुन देव महाराज जी दे मुखारबिंद तो उचारण शब्द। टोडी महला पंजवा, हर बिसरत सदा खुआरी, ताको धोखा कहा व्यापै, जाको ओट तुहारी। साहिब सतगुरु जी मेहर करन, बख्शिश करन। टोडी राग दे विच श्री गुरु अर्जुन साहब महाराज जी दे इस शब्दां दी लड़ी बड़ी कीमती है। गुरु रामदास जी का टोडी राग का पहला शब्द है, कोई शब्द है, हर बिन रह ना सकै मन मेरा, सिमरन है, एकागर चित है, चेता है। लफ्ज सिमरन सुमिरन तो आया, जिहदा मतलब है जिहदा चेता हिरदे विच सदा ही होए, जिन्हों चेता ना करना पे, उदम ना करना पे चेते करन वास्ते, जिहड़ा मौजूद होए। साड़ी सिमरती दे विच बहुत सारे ऐसे कारज ने जिहड़ा तन कर रहा है। श्वास लैना सब तो पहला साड़ी सिमरती दा कारज है, जिन्हों लैण लई उदम नहीं करना पैंदा, रोकण लई उदम करना पैंदा है। लैण नूं श्वास जिंदगी दे रोह रीत वल्लों ये चल रहे ने, सुमिरन है। इस तरह कुछ कारज इस तरह दे ने जद मनुख अपने जीवन नूं हर एक पड़ा दे विच लैके जांदा है, बहुत कुछ सिखदा है। वो बच्चा साइकल चलाउणा सिखदा है, शुरू शुरू च सीखना कठिन होंदा है, सड़क दे विचकार इट पई है, आसे पासे बहुत जगह है, पर अनक जतन करन तो बाद भी वो साइकल इट विच जा के वजणी है क्योंकि सीख रहा है। पर ज्यों ज्यों पक जाएगा तो वह सिमृति का जब हिस्सा बनेगा, फिर बच्चा जिस रूप से मर्जी भावें हाथ छड़े, कदी इधर खिलारे कदी उधर खिलारे, क्योंकि वह सिमृति विच आ गया।
ਅਤੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਸਮ੍ਰਿਤੀ ਵਿੱਚ ਆ ਗਈ ਉਹ ਫਿਰ ਭੁੱਲਦੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਭਾਵੇਂ 20 ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ ਸਾਈਕਲ 'ਤੇ ਚੜ੍ਹੇ ਫਿਰ ਉਹ ਸਾਈਕਲ ਚਲਾਇਆ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਇਹ ਸਿਮਰਤੀ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਕਰਨ ਲਈ ਯਤਨ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਭੋਜਨ ਖਾਣਾ ਸਾਡੀ ਸਿਮਰਤੀ ਹੈ, ਸਾਡੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਸਿਖਾ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਇਵੇਂ ਖਾਣਾ, ਇਵੇਂ ਗਰਾਈ ਤੋੜ ਕੇ, ਇਵੇਂ ਸਬਜ਼ੀ ਲਗਾ ਕੇ ਭੋਜਨ ਖਾਣਾ, ਇਹ ਸਿਮਰਤੀ ਬਣ ਗਈ। ਹਨੇਰਾ ਵੀ ਹੋ ਜਾਏ, ਬੁਰਕੀ ਤੋੜ ਕੇ ਕੰਨ ਅਤੇ ਨੱਕ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਪਾ ਸਕਦੇ, ਮੂੰਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਜਾਏਗੀ, ਸਿਮਰਤੀ ਹੈ, ਇਹ ਸਿਮਰਤੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਪਾਵਨ ਸ਼ਬਦ ਵਿੱਚ ਮਹਾਰਾਜ ਇਹ ਸਮਝਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਇਕੱਲੀ ਸਿਮਰਤੀ ਆ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ, ਦਿਮਾਗ ਇਕੱਲੀ ਸਿਮਰਤੀ ਦਾ ਲਖਾਇਕ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਸਰੀਰ ਦਾ ਹਰ ਇੱਕ ਅੰਗ, ਸਰੀਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹਰ ਇੱਕ ਐਟਮ ਪ੍ਰਮਾਣੂ ਜਿਹਦਾ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਿਕਰ ਆਉਂਦਾ, ਹਰ ਇੱਕ ਅੰਦਰ ਦਾ ਸੈੱਲ, ਅਤੇ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਗੁਰਮੁਖ ਰੋਮ ਰੋਮ ਹਰ ਧਿਆਵੈ, ਹਰ ਇੱਕ ਸਰੀਰ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਨੁੱਖ ਦੇ ਸਿਮਰਤੀ ਪਈ ਹੈ। ਉਹ ਸਪਰਸ਼ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਪਈ ਹੈ, ਉਹ ਹਰ ਇੱਕ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਈ ਹੈ। ਹੁਣ ਸਾਈਕਲ ਚਲਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਹੱਥਾਂ ਦੀ ਸਿਮਰਤੀ ਨਹੀਂ, ਲੱਤਾਂ ਦੀ ਸਿਮਰਤੀ ਹੈ। ਤੈਰਾਕੀ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਸਿੱਖਣਾ ਔਖਾ ਹੈ, ਸਿੱਖ ਲਈ ਸਿਮਰਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਸਰੀਰ ਦੇ ਹਰ ਇੱਕ ਅੰਗ ਹਰ ਇੱਕ ਹਿੱਸੇ ਵਿੱਚ ਸਿਮਰਤੀ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਦਰ 'ਤੇ ਤੁਰ ਕੇ ਆਉਣਾ ਇਹ ਸਾਡੀ ਸਿਮਰਤੀ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਹੈ। ਕੀਰਤਨ ਸੁਣਨਾ, ਅੰਦਰ ਇਹਨਾਂ ਧੁਨਾਂ ਨੂੰ ਮਗਨ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਬਦ ਨੂੰ ਬਾਰ ਬਾਰ ਸੁਣਨਾ ਕਿਉਂ ਹੈ? ਕਿਉਂਕਿ ਬਾਰ ਬਾਰ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਤਾਂਹੀਓ ਕਰਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਉਹ ਸਾਡੀ ਸਿਮਰਤੀ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਬਣੇ। ਪੁਰਾਣੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹਾੜੇ ਵੀ ਬਾਰ ਬਾਰ ਉੱਚੀ ਉੱਚੀ ਇਵੇਂ ਰੱਟ ਰੱਟ ਕੇ ਮੈਡਮਾਂ ਟੀਚਰਾਂ ਵੱਲੋਂ ਕਰਾਏ ਜਾਂਦੇ ਸੀ, ਮਾਸਟਰਾਂ ਵੱਲੋਂ ਕਿ ਉੱਚੀ ਉੱਚੀ ਬੋਲੋ ਬੱਚਿਓ। ਔਰ ਅੱਜ ਤੱਕ ਉਹ ਭਾਵੇਂ 70-70 ਸਾਲ ਦੇ ਵੀ ਬਜ਼ੁਰਗ ਹੋ ਗਏ, ਪਰ ਉਹ ਪਹਾੜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਿਮਰਤੀ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਬਣ ਗਏ, ਪਰ ਬਾਰ ਬਾਰ ਦੁਹਰਾਇਆ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਭੋਜਨ ਖਾਣਾ ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਦੁਹਰਾਉਣਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ, ਦਿਨ ਰਾਤ ਹੋਣੀ ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਬਾਰ ਬਾਰ ਰਿਪੀਟੀਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੀ, ਪਰ ਜਦ ਰੱਬ ਦੇ ਸਿਮਰਨ ਦੀ ਗੱਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਦਾਤ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਸਿਮਰਤੀ 'ਚ ਵਸ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰਹੀ ਹੈ, ਵਸ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰਹੀ ਹੈ। ਕੰਚਨ ਨਾਰੀ ਮੈਂ ਜੀਹੋ ਲੁਬਤ ਹੈ, ਮੋਹ ਮਿੱਠਾ ਮਾਇਆ, ਘਰ ਮੰਦਰ ਘੋੜੇ ਖੁਸ਼ੀ ਮਨ ਅਨਰਸ ਲਾਇਆ। ਸਿਮਰਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਸ ਕੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਹੀ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਜਿੱਧਰ ਮਰਜ਼ੀ ਚਲੇ ਜਾਈਏ, ਗੱਡੀ ਆ ਕੇ ਕਦਮ ਆ ਕੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੇ ਅੱਗੇ ਰੁਕੇਗੀ, ਸਿਮਰਤੀ ਹੈ। ਬਾਹਰ ਦੇ ਸਾਰੇ ਘਰ ਚੇਤੇ ਨੇ, ਪਰ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਆਓ ਨਿੱਜ ਘਰ ਦਾ ਚੇਤਾ ਕਰਨ ਲਈ ਇਸ ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦਾ ਸਿਮਰਨ ਕਰਨਾ ਪਏਗਾ, ਉਹਨੂੰ ਚੇਤੇ ਕਰਨਾ ਪਏਗਾ। ਔਰ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਠੋਡੀ ਰਾਗ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਸ਼ਬਦ ਇਹੀ ਹੈ, ਸੰਤਨ ਅਵਰ ਨਾ ਕਾਹੂ ਜਾਨੀ। ਸਿਮਰਨ ਹੈ, ਚੇਤਾ ਹੈ, ਬੇਪਰਵਾਹ ਸਦਾ ਰੰਗ ਹਰ ਕੈ ਜਾਕੋ ਪਾਖ ਸੁਆਮੀ। ਇਹਦੇ ਵੀ ਵਿਚਾਰ ਵੱਲ ਅਸੀਂ ਤੁਰੀਏ, ਆਪ ਬਖਸ਼ੋ ਅਸੀਸ। ਸਾਰੇ ਆਖੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਹਰ ਬਿਸਰਤ ਸਦਾ ਖੁਆਰੀ, ਖੁਆਰ ਹੋਣਾ ਕੀ ਹੈ? ਧੰਨ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਬਾਣੀ, ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇਹ ਥਾਲ ਕਿਉਂ ਪਰੋਸਿਆ? ਪਹਿਲਾ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਸਾਡੇ ਮਨ 'ਚ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਅੰਗਦ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੂੰ ਵੀ ਇਹ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛੇ ਗਏ ਸਨ, ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਵੀ ਇਹ ਪੁੱਛਿਆ ਗਿਆ ਸੀ ਕਿ ਇਹ ਕਿਤਾਬ ਕੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਕੱਛ ਵਿੱਚ? ਆਸਾ ਹੱਥ ਕਸ ਕਿਤਾਬ ਕੱਛ, ਇਹ ਕੀ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੈ? ਔਰ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਰਹਿਬਰ ਪੁਰਸ਼ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੁਦਾ ਦੀ ਬਾਤ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਦੱਸੋ, ਪੂਛਣ ਫੁੱਲ ਕਿਤਾਬ ਨੂੰ ਹਿੰਦੂ ਵਡਾ ਕੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋਏ, ਫਿਰ ਇਸ ਕਿਤਾਬ ਵਿੱਚੋਂ ਦੱਸੋ ਸਾਨੂੰ, ਉਹ ਦੱਸੋ ਜਿਹੜੀ ਰਹਿਬਰੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਪਾਕ ਪਰਵਤਦਿਗਾਰ ਦੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਕਦੀ ਮੈਲਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਸਾਡੀ ਮਤ ਬਦਲਦੀ ਹੈ, ਖਿਨ ਖਿਨ ਬਦਲਦੀ ਹੈ। ਅੱਜ ਖੁਸ਼ ਹੈਗੇ ਹਾਂ, ਸਾਡੇ ਖਿਆਲ ਕੁਛ ਹੋਰ ਹੋਣਗੇ, ਕਲਮ ਅਤੇ ਕਾਗਜ਼ ਉੱਤੇ, ਕਾਗਜ਼ ਦੇ ਸੀਨੇ ਉੱਤੇ ਕੁਛ ਹੋਰ ਲਿਖਾਂਗੇ ਜੇ ਲਿਖਣ ਬੈਠੀਏ, ਅਤੇ ਜਦ ਅਸੀਂ ਦੁਖੀ ਹੋਵਾਂਗੇ
ਅਤੇ ਉਸੀ ਕਾਗਜ਼ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਸੀਂ ਕੁਛ ਹੋਰ ਲਿਖ ਦਾਂਗੇ। ਜਦ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਚਾਓ ਉਮਾ ਹੋਏਗਾ, ਸਾਡੇ ਲਫਜ਼ਾਂ ਲਿਖਾਈ ਦੀ ਰਫ਼ਤਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਰਕ ਹੋਏਗਾ, ਪਰ ਜੇ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਉਦਾਸੀਨਤਾ ਹੋਏਗੀ ਤਾਂ ਫਿਰ ਲਿਖਣ ਦਾ ਸਾਡਾ ਤਰਜਮਾ ਬਦਲ ਜਾਏਗਾ। ਸਾਨੂੰ ਉਹ ਨਾ ਦੱਸੋ ਗੁਰੂ ਬਾਬਾ ਜੀ ਕਿ ਜੋ ਮਨ ਦੇ ਵੇਦਨ, ਮਨ ਦੇ ਚਿੰਤਨ ਨੇ ਉਹ ਨਾ ਦੱਸੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਬਦਲਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਨੇਤੀ ਬਦਲਣਗੇ, ਸਦਾ ਹੀ ਬਦਲਦੇ ਰਹਿਣਗੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਮਨ ਦਹਿ ਦੇ ਸਤਾਉਂਦਾ ਹੈ। ਮਨ ਬਾਰ ਬਾਰ ਕਬਹੂੰ ਜੀੜਾ ਉਬ ਚੜਤ ਹੈ, ਕਬਹੂੰ ਜਾਏ ਪਿਆਲੇ, ਜਦ ਐਨ ਸਿਖਰ 'ਤੇ ਚੜ ਜਾਂਦਾ ਅਤੇ ਫਿਰ ਢੱਠੇ ਖੂਹ ਵੀ ਡਿੱਗਦਾ। ਸਿਖਰ 'ਤੇ ਚੜਿਆ ਹੋਇਆ ਇਹਨੂੰ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦਾ, ਢੱਠੇ ਖੂਹ 'ਚ ਡਿੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਇਹਨੂੰ ਪਛਤਾਵਾ ਬੜਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਇਵੇਂ ਕਿਉਂ ਕੀਤਾ, ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਧੰਨ ਸਤਿਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਉਹ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜੇ ਮਨ ਦੀ ਵੇਦਨ ਹੈ, ਉਹ ਦੱਸੋ ਜਿਹੜੀ ਖੁਦਾ ਦੀ ਬਾਤ ਹੈ। ਅਤੇ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਬਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ, ਜੈਸੀ ਮੈਂ ਆਵੈ ਖਸਮ ਕੀ ਬਾਣੀ ਤੈਸੜਾ ਕਰੀ ਗਿਆਨ ਵੇ ਲਾਲੂ, ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਦੱਸਾਂਗਾ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਮੈਂ ਮਨਫੀ ਹਾਂ। ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਤਾਂਹੀਓ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਨਾ, ਹੋ ਆਪੋ ਬੋਲ ਨਾ ਜਾਣਦਾ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰਾ ਬੋਲ ਹੋਏ ਤਾਂ ਦੱਸ ਦਿਓ, ਪਰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰਾ ਬੋਲ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਮਨ ਦੀਆਂ ਇੱਛਾ, ਪ੍ਰਤੀ ਇੱਛਾਵਾਂ, ਆਸਾਵਾਂ, ਤ੍ਰਿਸ਼ਨਾਵਾਂ, ਚਿੰਤਨ, ਕ੍ਰੋਧ, ਕਿਸੇ ਦੀ ਈਰਖਾ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਇਹ ਮਨਫੀ ਕਰਕੇ ਹਾਂ ਆਪੋ ਬੋਲ ਨਾ ਜਾਣਦਾ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸਭ ਹੁਕਮਾਓ ਜੀਓ, ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਹੁਕਮ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਅਤੇ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਵੀ ਕਹਿਣਾ ਪੈ ਗਿਆ ਕਿ ਸਾਡਾ ਨਹੀਂ ਇਹ ਉਹ ਬਾਣੀ। ਮੈਂ ਇਸ ਲਈ ਜੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਮਨ ਵਿੱਚੋਂ ਲਿਖੀਏ, ਜੋ ਸਾਡੇ ਮਨ ਦੀ ਵੇਦਨ ਹੋਏਗੀ, ਜਿਹੜਾ ਉਹਨੂੰ ਪੜ੍ਹੇਗਾ ਉਸ ਵੇਦਨ ਦਾ ਸ਼ਿਕਾਰ ਹੋਏਗਾ। ਅਸੀਂ ਚਿੰਤਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਛ ਬਚਨ ਬੋਲੀਏ, ਲਿਖੀਏ, ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲੇ ਦੇ ਮਨ ਅੰਦਰ ਚਿੰਤਾ ਪੈਦਾ ਹੋਏਗੀ। ਕੋਈ ਕਾਮੁਕ ਬੋਲ ਲਿਖੇ ਜਾਣ, ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਾਮੁਕ ਇੱਛਾਵਾਂ ਪੈਦਾ ਹੋਣਗੀਆਂ। ਪਰ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਹਿਤਾ ਕਿ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਮਨ ਦੀਆਂ ਇੱਛਾਵਾਂ ਤੋਂ ਮਨਫੀ ਹੋ ਕੇ ਧੁਰ ਕੀ ਬਾਣੀ ਆਈ ਤਿੰਨ ਸਗਲੀ ਚਿੰਤ ਮਿਟਾਈ, ਹੇ ਉਹਦੀ ਬਾਤ ਹੈ ਸਿੱਧੀ ਭਾਈ। ਔਰ ਅਗਸਤ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਆ ਰਿਹਾ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਸੰਪੂਰਨਤਾ ਦਿਵਸ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਹੈ। ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਸੰਪੂਰਨ ਕਰਵਾਇਆ ਇਹ ਕਾਰਜ ਭਾਈ ਗੁਰਦਾਸ ਜੀ ਤੋਂ। ਭਾਈ ਬੰਨੋ ਨੇ ਕਲਮਾਂ ਘੜੀਆਂ, ਸੇਵਾਵਾਂ ਕੀਤੀਆਂ, ਜਿਲਦ ਦੀ ਸੇਵਾ, ਮਾਂਗੜ ਦੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਇਲਾਕੇ ਤੋਂ ਉੱਠ ਕੇ ਆਏ, ਗੁਰੂ ਦਰ 'ਤੇ ਸੇਵਾ ਕਮਾਈ। ਇਸ ਤੁਰਕੀ ਬਾਣੀ ਦੇ ਥਾਲ ਨੂੰ ਪਰੋਸਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਥਾਂ ਨੀਅਤ ਕੀਤੀ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ। ਉਹ ਥਾਂ ਸੀ ਡਿੱਠੈ ਸਭੇ ਥਾਂ ਨਹੀਂ ਦੁੱਧ ਜਿਹਾ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਕੋਈ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਖਜ਼ਾਨਾ, ਕੋਈ ਰਹਿਬਰੀ ਬਾਤ ਹੈ। ਅੱਛਾ, ਇਸ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਵੀ ਹੈ, ਪਰ ਕੁਰਾਨ ਮੁਹੰਮਦ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ 300 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਲਿਖੀ ਗਈ ਹੈ। 300 ਸਾਲ ਬਾਅਦ, ਮੁਹੰਮਦ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਹਯਾਤੀ 'ਚ ਨਹੀਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੁਹੰਮਦ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਲਿਖਣਾ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਨਹੀਂ ਲਿਖਣਾ ਆਉਂਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਲਹਾਮ ਆ ਰਿਹਾ, ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਲਹਾਮ ਦੇ ਰਹੇ ਰੱਬ ਦੀ ਬਾਤ ਦਾ, ਪਰ ਜੋ ਕੰਠ ਹੈ ਉਹੀ ਆਪਣੀ ਕੁਰੇਸ਼ੀ ਪਰੰਪਰਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਰਟਾ ਦਿੱਤਾ, ਆਪਣੇ ਚਾਚਿਆਂ ਨੂੰ, ਆਪਣੀ ਬੇਗਮ ਨੂੰ, ਅਤੇ ਜਿਉਂ ਜਿਉਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੁਰੀਦ ਵੱਧਦੇ ਗਏ। ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਸਾਹਿਬ ਤਨ ਕਰਕੇ ਇਸ ਫਾਨੀ ਸੰਸਾਰ ਤੋਂ ਰੁਖਸਤ ਕਰਦੇ ਹੈ, 4 ਖਲੀਫੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨੀਅਤ ਕੀਤੇ ਜਾਂਦੇ, ਅਬੂ ਅਲੀ, ਅਬੂ ਬਕਰ। ਜਦ ਇਹ ਅਬੂ ਬਕਰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮਨ 'ਚ ਖਿਆਲ ਆਉਂਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਮੁਹੰਮਦ ਸਾਹਿਬ ਪਾਕ ਖੁਦਾ ਦਾ ਇਲਹਾਮ ਦੇ ਕੇ ਗਏ, ਉਹ ਤਾਂ ਅੱਜ ਨਹੀਂ ਤਾਂ 100-200 ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ ਵਿਸਰਦਾ ਜਾਏਗਾ। ਇਹਨੂੰ ਇਕੱਠਾ ਕਰ ਲਈਏ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛ ਲਈਏ ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਿਆ ਮੁਹੰਮਦ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ, ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਤੋਂ ਪੁੱਛ ਲਈਏ। ਕਾਰਜ ਕੀਤਾ ਪਰ ਮੁਹੰਮਦ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਕੁਛ ਬਾਤਾਂ 'ਤੇ ਆਈਆਂ, ਪਰ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਕਾਮਨਾਵਾਂ ਵਾਲੀਆਂ ਬਾਤਾਂ, ਮਨੋਂ ਇੱਛਿਤ ਵਾਲੀਆਂ ਬਾਤਾਂ ਵੀ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਸ਼ਰੀਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੈ ਗਈਆਂ। ਇਹ ਤਾਂ ਹੋਣਾ ਹੀ ਸੀ।
बाइबल लिखी गई ओल्ड टेस्टामेंट न्यू टेस्टामेंट जीसस क्राइस्ट नहीं लिख सके, बाद च लिखी गई, पर गुरु ग्रंथ साहब जी की बाणी गुरु नानक साहब ने आपे पट्टी कलम आप ऊपर लिख भी तू, कोई मिलावट ना हो जाए ये विच। गुरु अर्जुन साहब नू जिस वेले पता लग्या कि पृथ्वी चंद का पुत्र मेहरबान गुरु नानक साहब महाराज जी का पदा वरत के बाणी रच रहा है ते अपने रागियां ढाडियां तो अपने दरबार दे विच गवा रहा, महाराज बड़े चिंतित होए। भाई गुरदास सुन के आए कि यह किहड़ा शब्द है, ये बाणी है ही नहीं, ना ये गुरु नानक साहब का है, ना गुरु अंगद साहब, ना गुरु अमरदास जी, ना गुरु रामदास के कोई ये शब्द। चिंता दे विच गुरु अर्जुन साहब नू दस्या सच्चे पातशाह मिलावट हो गई है, बहुत वड्डा कुफर। दुनिया के लोगों नू असी खजाना देना सी तिन सगली चिंत मिटाई, पर जे किसी दिमागी घाड़त नू पढ़नगे फिर वह खुआर होणगे। हुण प्रश्न ये है, महाराज कहिंदे ना हर बिसरत सदा खुआरी, खुआरी की है? खुआरी दे बहुत अर्थ ने, और एक तरह की खुआरी नहीं होंदी। जीवन दे विच माड़ा बोलना, उच्चा बोलना, दिल दुखाउण वाला बोलना, दूसरे दे नाल धक्का करना, ये सानू खुआरी वल लैके जांदियां ने चीज़ां। पर जे इस वेले सानू बाणी चेते होए ना तो बाणी बचा लैंदी है। किवें बचाउंदी है? मात पिता बनता सुत बंधप इष्ट मीत अर भाई, पूर्व जन्म के मिले संजोगी अंते को ना सहारी। रहना नहीं आसी थे शेख हयाती जागना कोई थिर रहा, जिस आसन हम बैठे किते बैस गया। बड़े बैठे थे यार, मैं कौन? जब पहली वर्ल्ड वार हुई ना, बड़ी कमाल की कहानी है। जिस वेले पहली वर्ल्ड वार हुई ते जिस देश दे विच ए कतलो गारत वापरी, उस देश दे वड्डे बुजुर्ग सारे मर गए, ते कुदरती सी फौज दे जिहड़े बच्चे सन वह बच गए, फौजी बहुत मरे। ते उस वेले फिर ये फैसला किया गया कि जिहड़े बच्चे ने ना इन्हां सारियां नूं इकट्ठा करके एक ट्रेन विच पा के किसी ऐसे देश भेज दो जिथे वॉर नहीं हो रही, जिथे जंग नहीं लगी हुई, जिथे शांति है। घटो घट जिहड़े साडे फौजी मरे ने असी उन्हां दे बच्चियां नूं सांभ लई। ते उहदे विचों एक 10 साल दी कुड़ी अपनी कहानी दसदी है, 10-12 साल दी उहदी उमर, ते उहदा भरा उहदे नाल है जिहदी उम्र है सिर्फ 5 साल, सिर्फ 5 साल। स्टेशन ते जद वह पहुँचते ने ते वह बच्चा फुटबॉल खेड रहा होंदा, फुटबॉल। उहदी भैण कहिंदी है कि तू नेड़े नेड़े रह, इत्थे कुछ नहीं पता की हो जाए, मैं तेनू सामा किवें, ना हुण मदर है, ना हुण फादर है, ना साडा पता वह जिउंदे है नहीं है। वो बेचारी रोई जाए, मैं करां की? पर उहदे सिर ते जिम्मेवारी है, मेरा भरा मेरे नाल है, घटो घट मैं अपने भरा नूं सांभला। खेडदे खेडदे बच्चा थोड़ा दूर होया, वो उस विराग उस मगन दे विच चली गई जिथे विछोड़े दियां बातां उहनूं चेते आईयां, माँ बाप चेते आए। इन्हे नूं ट्रेन दा सायरन वज गया। ये बिल्कुल असल कहानी है जो वापरी। इन्हें सारे फौजदार फौजी सन वो सारियां ट्रेन च बिठाउण लग गए। इन्हां ने भी क्या ट्रेन च बैठो फटाफट, वो बच्ची भज के भरा नूं दूरों फड़ के लिया। वो कहिंदी फुटबॉल सट दे, असीं जाणा अगे आ, छड्डे ही ना, छोटा बच्चा। उहनूं चक खिच के लै के आई ट्रेन च, चढ़ गए ट्रेन, तुर पई।
2 मिनट बाद देखती है ठंड इन्नी है तो मेरे भरा के पैरों के शूज़ नहीं है, जूते कितने गए? उन्हें पूछती है तेरे शूज़ कितने गए? वो बच्चा मासूम जा कहता मैं तो बाहर ही स्टेशन से ही भुल गया, मैं तो लाते फुटबॉल खेडन लगी सी, शूज़ चुभ रहे सी, फुटबॉल खेडी नहीं जा रही सी। हुण वो बच्ची बड़ी गुस्से हुई, 12-13 साल उसकी उम्र, 5 साल के भरा उत्ते बहुत गुस्सा हुई कि पहले ही साढ़े पेरेंट्स नहीं रहे, सब कुछ तबाह हो गया, घर बार अगे पता नहीं कितने जाना है, किहड़ा सफर है, किवें ठंड इन्नी है, तेनों ठंड लगेगी, मैं किवें तेनों बचावांगी। रोई जाए नाल, गुस्सा हो जाए, बहुत बोले उन्होंने, बड़ा लड़े वो नाल। एक दो छोटे भरा थप्पड़ भी मारते उन्हें गुस्से दे विच, बच्चे दोनों मायूस होके बह गए। एक परली सीट से जाके बह गई, वो पिछे बैठा रहा मायूस होके, दोनों एक दूसरे तो नाराज हो गए। कई घंटे ट्रेन चली, गल नहीं की थी कि दूसरे वाले गए भी नहीं, गलबात भी नहीं हुई, कोई गल नहीं की थी एक दूसरे ना, मायूसी दे विच बैठे रहे। इन्हें एकदम फौजी आए, उन्होंने सारिया ने कुड़िया ते मुंडे अलग कर दिते, जिन्हें ट्रेन दे विच सन, भरा भैन का विछोड़ा हो गया। तो वह भैन जिस वेले अपने भरा तो विछड़ी, उन्होंने नहीं पता हूँ की साड़ी तकदीर है की नहीं है, तो सारी उम्र अपने वो भरा लभदी रही। उस तो बाद भरा नहीं मिलया, उन्हों 30 साल बाद वो अपनी किताब में लिखती है कि मैं 30 साल बाद पता लग गया कि मेरा भरा मर चुका सी। उन्हों इन्ना पछतावा होया कि मैं शायद वापस जाके उस समय नू सांभ सका, कि मैं शायद उस समय च चली जावा जब मैं अपने भरा नाल रुस के बह गई सी। मैं ना रुसदी, मैं गल कर लेंदी, मैं पूछ लेंदी, उन्हों मैं घुट के गलवकड़ी पा लेंदी, मैं उहदे नाल गल कर लेंदी, मैं उहदे नाल बात कर लेंदी। पर यह खुआर हो गई मैं उस वेले क्रोध दे विच आके, ये जिहड़ी क्रोध वाली बिरती मैनू खुआर कर गई, तो मैं उस मौके नू गवा लिया, तो मैं अपने भरा नाल दोबारा नहीं मिल सकी। उन्हें ऑर्फनेज खोलिया बड़ा वड्डा, तो दुनिया के लोगों उन्हें अज तक थोड़े समय पहले ही बुजुर्ग होके गुजरी है वो औरत, उन्हें अपने अंतम श्वास तक लोगों यही कहा कि क्रोध हर एक दे शरीर घर विच आउंदा है, गुस्सा हर एक नूं आउंदा है, मनुखी ये सुभा है। पर कदी गुस्से विच खुआर होके अपने प्यारियां तो नाराज़ ना हो जाइओ, अपने आप वालियां तो नाराज़ ना हो जाइओ। कल दा एक खेंदा नहीं पता, जिस तरह मैनू ते मेरे भरा नूं विछोड़ दिता इस जंग ने, ते मुड़ के मैं तरसदी रही अपने भरा नूं मिलण लई सारी उम्र। कहिंदी मैनू ये दुख नहीं है कि मेरे माँ पिता नहीं रहे या मेरा भरा नहीं रहा, सब ने जाना एक दिन, पर मैनू दुख ये है कि मैं अपने भरा नाल आखिरी पल खुशी वाला कट्ठा नहीं कर सकी, समेट नहीं सकी वो पल कि जिन्हों मैं सारी उम्र लैके जीव सका, कि हाँ मेरे चिंतन विच है वो चंगा पल, वो नहीं समेट सकी मैं। बस मेरे मन च जद भी मेरे भरा दा चेता आउंदा है उही ख्याल कि मायूसी च वो भी चुप करके बैठा है, तो मैं भी चुप करके बैठी। क्रोध खुआरी है, क्रोध बहुत वड्डी खुआरी है। हुण ये चिंतन है गुरु ग्रंथ साहिब जी दे शब्द का, जिहड़ा सानू रोज चेते कराउंदा है, और वो अंतम श्वास तक यही उपदेश देंदी रही दुनिया नू, भाई मेरा यही उपदेश है, तुसी लड़ लो, झगड़ लो, मन मुटा कर लो, सब कुछ कर लो, पर मन नू खुआर ना होण दिओ, एक दूसरे के खिलाफ नफरत की भावना ना आण दिओ, क्योंकि पता नहीं कि अगली सवेर असी देखनी है जहाँ किसी ने देखनी है या नहीं। ये सच है,
इस करके गुरु अर्जुन साहब कहते प्रभु का सिमरन, प्रभु का सिमरन कभी भी इस दुनिया के दिखते पसारे दे विच भुला ना दिओ कभी भी, क्योंकि ये नहीं पता मत के जापै सा आवै के ना आवे राम। ये खुआरी है, अज राती बिना सिमरन तो सौ गए हैं, मन दे कुछ होर ख्यालां विच सो गए हैं, पर ये नहीं पता कि बिन सिमरन ज्यो जीवन बलना। इस तो बाद वाला जिहड़ा जीवन है उहदी असी बेफिक्री, सानू पता ही नहीं की होना है, पर ये पछतावा ना कित्थे रह जाए कि अरी बाई गोबिंद नाम मत विसरै। ये खुआरी है, और इस खुआरी तो बचण लई महाराज जी कहिंदे है रोज़ ते आओ, रोज़ ते आओ, ताकि वह अंतम पल अंतम स्वास साढ़े जिंदगी का खुआरी ना बन जाए उहदे विसरण नाल। बड़ा कमाल दा अज दा महाराज दा उपदेश है। और गुरु ग्रंथ साहब जी की बाणी दे विच कल्ले जीव जंत इस धरती दे उत्ते वसण वाले चिरंकाल वाली जिहड़ी गल कीती ना, कई जन्म भए कीट पतंगा, कई जन्म गज मीन कुरंगा, कई जन्म पंखी सर्प होयो, कई जन्म हैवर ब्रिख जोयो, रुख भी जोन ने। ते महाराज जी की बाणी सच्चे पातशाह गुरु ग्रंथ साहब जी ये कहिंदे भाई प्रेत भी जोन है, अंतकाल जो लक्ष्मी सिमरै ऐसी चिंता महज मरै। ये जिक्र है गुरु ग्रंथ साहब जी की बाणी का। तो उन्हें की मिलता, सर्प जोन वल वल औतर है, सप जोन आ गया। तो ये अंतकाल का ख्याल कितों आया गुरु ग्रंथ साहब जी की बाणी च, कि अंत समा सानू तो पता ही नहीं केड़ा है केड़ा नहीं है, सानू कदी इहदी जे इहदी फिक्र करन बैठ जाइए तो फिर तो असी जीवन ही नहीं जीव सकते। गुरु गोबिंद सिंह महाराज जी कोल एक फकीर आके कहिंदा सच्चे पातशाह बहुत कुछ सानू पता है इस जीवन च, लोगों नू वेख के असी अखां तो पढ़ लैंदे हां कि इहदे अंदर की चल रहा है, इहदी अगली चाल की होण वाली है, इहदा जीवन जांच किहो जिहा है। दुनिया बारे असी बहुत कुछ जान सकते हैं, पर एक चीज़ असी नहीं जान सकते कि असी मरना कद है। गुरु गोबिंद सिंह साहब सच्चे पातशाह कहिंदे दशमेश पिता चौजी प्रीतम कहिंदे हाँ भाई बिल्कुल जोगी जी ये गल सच है, असी नहीं जान सकते, ये रब ने ओला ही रखिया। पर जोगी कहिंदा गुरु साहब तुसी ते जानते हो, तुसी क्यों नहीं दस देंदे फिर, तुसी क्यों नहीं दस देंदे फिर, साडा जीवन सबर जे सानू पता लग जाए भाई 10 साल 20 साल 25 साल, जे नहीं तो जे 5 भी है, जे 2 दिन भी है तो भी दस दो। महाराज जी मुस्कुराए तो चुप हो गए। प्राचीन 100 साखी परची पाछी 10वीं वाला भी यदा जिक्र करता है साखी का, महाराज मुस्कुराए तो चुप हो गए। मुस्कुराहट सतगुरु के चेहरे में विस्मात ध्यान ते अखां खोल के कुछ होर ही चिंतन महाराज के अंदर। जोगी चेहरे नूं वेखिया जाए वेखे जाए, महाराज दसो ना फिर तुसी, ये गल ते तुसी जानदे हो ते दसदे भी नहीं, चलो दुनिया दा छड्डो, मैनू ये दस दो कि रब ने एक कदा ओला रखिया कि सानू साडे अंतम स्वास दा नहीं पता लगदा कद आउण वाला कद नहीं आउण वाला। ये सानू अज भाव जे कोई मेरी उम्र 40 साल हो कहिंदा मैनू हुणे पता मैं अजे नहीं मरना, मैं दुरुस्त हाँ मैं तंदुरुस्त हाँ, पर यह है कि जिस वेले मैं बजुर्ग होवांगा मैनू पता लगेगा मैं हुण मरन वाला। कहिंदे बजुर्गी मरण तो 1 साल 2 साल 6 महीने 10 दिन पहला पता लगना, तो कदा पता लगना कि नहीं हुण बचना। गल तो है ना जे अज पता लग जाए साडे जीवन के किन्ने क दिन किन्ने क साल किन्ने क पल होर ने, तो असी अपना सवार लीए इवें असी चंगा सवार सकते हैं। इवें मैनू लगता वह कहिंदा जोगी गुरु गोबिंद सिंह साहब नूं कि मैनू लगता असी चंगा सवार सकते हैं कि भाई मैं 10 साल ये कर लाँगा 10 साल ये कर लाँगा,
फिर बचता जिन्ना समय फिर मैं रब का नाम ही लाँगा। मैं पता हूँ पुठी गिनती शुरू हो गई है। महाराज कहते नहीं जोगी जी, ये जीवन का दस्तूर है। जिस दिन ये पता लग गया ना, यह तो सिर्फ ख्याली पलाओ ने कि 10 साल मैं ये कर लाँगा, 10 साल मैं ये कर लाँगा, फिर मैं बाकी बचे 10-20 साल फिर मैं बंदगी कर लाँगा। महाराज कहते ये सिर्फ भुलेखा है। जे तेनू पता भी लग जाए ना तेरे जिंदगी दे, जे 30 साल ने तो 30 साल पता ही नहीं लगनगे कित्थे गए। आखिरी 3 दिनों तेनू होश आएगी कि हुण मैं मरन लगा। ये जीवन का दस्तूर है, तू भुलेखा छड़ दे, जीवन ऐसा है। तो फिर उस वेले तेनू बड़ा औखा हो जाएगा, सांभिया नहीं जाएगा। अच्छा जे तेनू पता भी लग जाए फिर तू किवें सवार लेंगा? कहना सवार। अच्छा महाराज कहते ठीक है फिर सवार लै, मैं तेनू तेरी मौत का दिन दस दिना। कहते अच्छा, कहते किन्ने दिन ने? कहते गुरु गोबिंद सिंह साहब कहते तेरे को बहुते दिन नहीं है, गिणती दे तेरे को 30 दिन है, तू जो करना कर लै। तेनू सच दसता तेरे जीवन का, तेरे को 30 दिन है। कहता 30 दिन है बस? महाराज कहते बहुत ने 30 दिन, 24 घंटिया का दिन है, तो तू हिसाब ला लै, बहुत ने। एक एक पल एक खिन अज तो सामना शुरू कर दे। महाराज कहता सिर्फ 30 दिन? सच्चे पातशाह कहते 30 दिन घट नहीं है भला, मैं तेनू 3 दिन नहीं आखिया, 30 दिन आखे जां 3 घंटे नहीं आखिया, जे 3 पल नहीं आखे। हाथ पैर कंबण लग गए, घर गया तो मंजे ते जाके पै गया। 29 दिन मंजे ते ही पिया रहा। 3वें दिन महाराज आए, कहते किवें सांभले? कहते सामने कितों सन? कहते साह उत्ते थले ही होई जांदा। कहता कहता पता ही नहीं लगता, मरना ही है मरना ही है। महाराज कहते आ देख लै, इस करके रब ने ओला पाया है। जे तेनू ये भी दस देंदा ना कि तू 30 साल बाद मरना है, तावें तू अज नू मंजे च पै जाना सी कि हाए मैं 30 साल बाद मरन लगा। कहते तेरी पुठी गिनती अज तो शुरू हो जाती, हजे तू नहीं मरना। सिर्फ तेरे अगे चोज किया तेनू दसण लई कि ये मौत ओला रखिया रब ने। जिन्हू पता लग जाए वह अपनी सवार नहीं सकता, ये मौत का भय ऐसा है, ये मौत उदी बचती हुई भी सारी गर्क कर देगा। इस करके महाराज कहते ये नहीं पता लगता भाई, ये तेनू भुलेखा लगता। आ देख लै तेनू 30 दिन दसे सन, 29 दिन तू उसी दिन तो मंजे ते पै गया जिस दिन तेनू कहता कि हजे पए ने, अजे तेरे जीवन के 29 दिन भी पे सन। कहिंदा नहीं, कहिंदे साह तां ठां होण लग गया, सुन दे काऊ माऊ जा होने लग गया मन, मरी जाना। कहते भुख भी छड़ती, रोटी भी छड़ती, क्यों जी मरी जाना जी, अन्न क्यों हुण खराब करना? फिर कहते बस सारा कुछ बच्चियां नू तू भी ये लै लै, तू भी ये लै लै, सब कुछ मेरा तो मंजा भावें बाहर डा दो, मैं तो मर ही जाना। मार्च कहते बस इसलिए, इस करके ये ओला रखे रब ने। पर यह अंतकाल, ये अंतकाल जिहड़ा मनुख दा आउंदा गुरु ग्रंथ साहब जी दे विच लिया होया आखिरी श्वास नहीं है। अंतकाल गुरु के सिख दे जीवन दा उस दिन तो शुरू हो जाता है जिस दिन गुरु का सिख गुरु के सिमरन विच जुड़ जाता है। क्योंकि जिस दिन तो सिमरन विच जुड़ गया, गुरु ग्रंथ साहब जी की बाणी गरंटी देती है सिखा तेरा अंतकाल सवर गया, हूँ यह तेरे जीवन का अंतकाल है जिस दिन तू जुड़ गया। पर जे नहीं तू जुड़िया, सारी उम्र लक्ष्मी नू चेता कीता, हाय हाय कीता, पैसा पैसा कीता, तू कहे मैं फिर रहिंदे बचदे आखिरी साल जेड़े हैगे उहदे विच जप लांगा, अंतकाल जो लक्ष्मी सिमरै जो सारी उम्र जपया 100 वारी कोशिश करनी, तेरे मन दे विच उही रहना, उही रहना, उही रहना। जिन्हें सारी उम्र दुकानदारी कीती है, बाणिए दा काम कीता, जे अंत समय भी बुजुर्गी महाबुजुर्गी च उन्हूं पुछे ना बाबा की हाल है, उन्हें ही कहना है, कहिंदा 75 पैसे माड़ा है ते 25 पैसे ठीक है। इहदा मतलब कि चिंतन दे विच उह सारियां चीज़ां पै गईआं जो सारा कुछ करदे आ रहे हैं, कित्थों कढ़ांगे? महाराज कहिंदे कि जे सारी उम्र 75 पैसे ते 25 पैसे कीते है, 10 दमड़े ठीक है ते 20 दमड़े माड़ा है, ते फिर रब कदी उस समय भी जब भर जवानी सी ताकत सी, जे चिंतन विच आ गया ना
कि जो गुजरी रब की रजा विच गुजरी है, जो अगे आएगा वह भी रब की रजा विच रब जीवन बिता ले, ये चिंतन विच वसना है। इस करके अंतकाल जो लक्ष्मी सिमरै ऐसी चिंता मह जे मरै सर्प जोन वल वल औतर है। तो सब का सुभाव होंदा डंग मारन वाला तत्ता सुभाव। लक्ष्मी जी दे सिर ते चढ़ जाती है फिर आत होए तो मुगद सियाणा वो अपने आप नूं इन्ना तपिया समझदा कि मेरे तो सियाणा कोई है भी नहीं। इस करके सर्प जोन सप ने जहर ही उगलना है। माया धारी अत अन्ना बोला, शब्द ना सुनी बहो रोल कचोला। अंतकाल जो लड़के सिमरे, ये भी जिक्र किया महाराज जी ने इथों तक। अंतकाल जो मंदिर सिमरे, घर का भी जिक्र किया। ये सारा कुछ सच्चे पातशाह जी की बाणी का जिक्र है। अंतकाल जो स्त्री सिमरै ऐसी चिंता मह जे मरै वेसवा जोन वल वल औतर है। हुण वेसवा दा की है? एक घर नहीं टिकना, एक घर नहीं, एक घर दी नहीं, एक खसम नहीं। मन जे कामुक भावनावां दे विच सदा ही गुड़ुच रहिंदा है, यह मन कदी भी एक घर दे विच नहीं टिकेगा। सदा ही परद दरब, सदा ही प्राय घर दे वल इहदी नज़र रहेगी। इस करके वेशवा जून वल वल औतर है। अंतकाल जो मंदिर सिमरै ऐसी चिंता मह जे मरै प्रेत जून वल वल औतर है। जे सारी उम्र रब दा चेता नहीं कीता फिर अंतकाल भी यही रहेगा। पर अंतकाल नारायण सिमरै, इत्थे अंतकाल दा यह मतलब नहीं आखरी रहिंदे सुआस असीं रब की बंदगी कर ली, नहीं। अब की बार बख्श बंदे को, एक खुआरी तो बचाएगा, एक खुआरी तो बचाएगा। अंतकाल जिहड़े सुआस की खुआरी हो लगी है उस तो यह बचाएगा। जे अज रब का चेता शुरू करता ना फिर अंतकाल तक रब का चेता कोई भुला नहीं सकता। पर जे अज नहीं कीता मत देख भूला विसरै तेरा चित ना आवे ना, वो फिर चेते नहीं आ सकता। फिर साड़ा ही है, खुआरी है, हर बिन जियो। महाराज गुरु गोबिंद सिंह कहिंदे जोगी जी बस इस करके ये ओला है, इहदे विच ही भला है। खुशी दे नाल जपो, जिस दिन पता लग जाएगा चंगी भली खुशनुमा जिंदगी भी मायूसी च तब्दील हो जाएगी। हाजे भावें जिन्ना मर्जी समा पिया, पर नहीं जोगी जी खिड़े मत्थे जीवन वास्ते रब ने ओला रख्या। जिहड़ी चीज़ का ओला रख्या उहदे विच खूबसूरती है। उस ओले नूं पाड़ के अगे वधण की कोशिश ना करो। उस बुरके विच की है उहनूं लभण का जतन बेवकूफी है। अंतकाल नारायण सिमरै ऐसी चिंता, चिंता का मतलब चिंतन, मन दे अंदर दे ख्याल। ऐसी चिंता मह जे मरै बदत त्रिलोचन ते नर मुक्ता पेतांबर वाकै हृदय बसै। उहदे हिरदे विच प्रभु वसदा है। जिहड़ा अज भी ध्यारिया है ते कल भी ध्यारिया है फिर उहदा अंतकाल खुआरी नहीं हुंदा। जिहनूं महाराज जी कहिंदे हर विसरत सदा खुआरी ताको धोखा कहां व्यापै जाको। हुण धोखा पता इहदे विच की है? धोखा इहदे विच की है? जब अजराइल बस्तनी तब चे कारे विदाए। हैं, समा हो गया जाना है इथों? ये तो मेरे नाल धोखा हो गया, बड़ी छेती जाना है। इहनूं महाराज धोखा कहिंदे है। कहिंदे ये धोखा लगेगा फिर उस दिन। क्या तय खटिया कहां गवाया चलो सिताब दिबाण बोला। हैं, ये धोखा हो गया मेरे नाल एडी छेती? पर महाराज कहिंदे ये धोखा खां तां है जे रब नहीं चेते आया। ये फिर सब नूं जीवन का धोखा ही लगता है। सारी उम्र इउं बतीत होंदी है जिस तरह एक रात बतीत हुई है। खिन पल दे विच सारा जीवन बतीत हो जाता है। बंदा कहिंदा ये होया की, ये धोखा ही हो गया, ये तो खटिया नहीं कुछ जीवन दे विच। जिन्हां लई सब कुछ किया, मुठियों में खाक लेकर ले चले हमको यारे दफन, बस यही सिला दिया यारों ने सारी उम्र की वफा का। कहिंदे जिन्हां लई उमरा लातियां उन्होंने सिर्फ मुठ्ठी खाक भरी ते मेरी मूँह ते छुट के अपने अपने घरां नूं तुर गए। लै बई तू जा हुण, तेरा सफर कल्ला ही आ गए। ये धोखा है।
जिन्हों कहा महाराज जी गुरु अर्जुन साहब कहते ना कि वली नियामत बिरादरां दरबार मिल्क खानाए। वली नियामत कहते हैं जिन्हें क भी साढ़े अगे पिछे सानू लगता ना ये साड़ियाँ बाहां ये साड़ी ताकत ये नाल ने बिरादरां भरा दरबार साढ़े घर मिलख खानाए। मिलख कहते हैं जिहड़ियां दौलतां साड़ियां जेबां विच खानाए ते जिहड़े खजानियां दे विच पई है धरती विच दब्बी पई है जिहड़ी इस सारा कुछ है। जब अजराइल बस्तनी अजराइल फरिश्ते ने आके सिर ते मारिया डंडा वालियां तो खिंचया बंदा कहिंदा इह की होया तब चे कारे बिदाए किहड़ियां दौलतां तू तजोरियां च कढ के उहनूं दवेंगा किहड़े सुआस तू उस वेले खरीद सकेंगा तू दस नहीं खरीद सकेंगा हवाल मालूम कर दंग पाख अल्लाह भुगो नानक अरदास पेश दरवेश बंदा ओ दिन तेरे लिए धोखे वाला ना होए जिस दिन असी इतों रुखसत करना होए ओ दिन साडा आनंदमई होए ओ दिन होए कि सतगुर भाणै अपने बह परिवार सदाया ये धोखा नहीं है। मत मैं पिछे कोई रूप सी सो मैं मूल ना पाया मित पैजै मित बिगसै हर मित की पैज भावै। कहिंदे जिहड़ा प्रभु का हुक्म जिहड़ा मंनदा है फिर प्रभु उहदे गल दे विच बंदगी का सरूपा पाउंदा है शोभा का सरूपा पाउंदा है। इत्थों फरिश्ते उहनूं लैण आउंदे आ इह भावें सानूं गल्लां लगन इह सानूं भावें गल्लां समझ ना आउण पर उह धोखे वाला जाणा नहीं हुंदा हाय हाय कर ਉਹ ਆਨੰਦਮਈ ਜਾਣਾ ਹੁੰਦਾ। ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਜੇ ਅੱਜ ਵਿਸਰ ਗਏ ਫਿਰ ਧੋਖਾ ਹੈ ਅਤੇ ਜੇ ਅੱਜ ਚੇਤਾ ਆ ਗਿਆ ਫਿਰ ਅੰਤ ਕਾਲ ਧੋਖਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਫਿਰ ਬਦਤ ਤ੍ਰਿਲੋਚਨ ਤੇ ਨਰ ਮੁਕਤਾ ਇਹ ਭਗਤ ਮੁਕਤ ਹੋਏ ਨੇ ਪਿਤਾਂਬਰ ਵਾਹ ਕਹਿ ਹਿਰਦੈ ਵਸਿਆ ਹਿਰਦੇ 'ਚ ਪ੍ਰਭੂ ਵਸਿਆ ਰਾਜਾ ਮਲ ਕੋ ਅੰਤ ਕਾਲ ਮੈਂ ਰਾਮ ਨਾਮ ਸੁਧ ਆਈ। ਕਿਵੇਂ ਆ ਗਈ ਵੀ ਅੰਤ ਕਾਲ ਜਪ ਲਿਆ ਅਜਾ ਮਲ ਜੋ ਵੇਦੀ ਜ਼ਾਤ ਦਾ ਉੱਚ ਸ਼੍ਰੇਣੀ ਦਾ ਬ੍ਰਾਹਮਣ ਸੀ ਚਾਰ ਵੇਦ ਉਹਦੇ ਜੀਵਨ ਵਿੱਚ ਉਹਨੇ ਕੰਠ ਕੀਤੇ ਨੇ ਅਤੇ ਰੱਜ ਕੇ ਉਹਨੇ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਨਾਮ ਦੀ ਬੰਦਗੀ ਕਮਾਈ ਸੀ ਅਜਾਮਲ ਨੇ ਕੁਝ ਆਮ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਮਹਾਂ ਧਿਆਨੀ ਅਤੇ ਮਹਾਂ ਗੂੜ ਮਤ ਰੱਖਣ ਵਾਲਾ ਸੀ ਪਰ ਕੀ ਹੋਇਆ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਖਿਆਲ ਆ ਗਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਰੱਬ ਦੀ ਬੰਦਗੀ ਕਿੱਥੇ ਬਹੁਤੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰ ਲਈ ਹੈ ਅਤੇ ਖਿਆਲ ਆ ਗਿਆ ਬਹੁਤੀ ਕਰ ਲਈ ਹੈ ਮੈਂ ਹੁਣ ਸਭ ਕੁਛ ਹਾਂ ਅਤੇ ਅਗਲਾ ਬੰਦਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਆਓ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਬਹਿਸ ਕਰ ਲਓ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਜਿੱਤ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਪਰ ਇਹਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਜੇ ਤੇਰੇ ਤੋਂ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਜਿੱਤ ਸਕਦਾ ਤਾਂ ਰੱਬ ਦੀ ਬਣਾਈ ਹੋਈ ਮਾਇਆ ਇੱਕ ਪਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਲੀ 'ਤੇ ਰੱਖ ਕੇ ਮਸਲ ਸਕਦੀ ਹੈ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਜੇ ਉਹ ਚਾਹੇ। ਜਿਹਨੂੰ ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਗ੍ਰਹਿ ਸ਼ੋਭਾ ਜਾ ਕੇ ਰੇ ਨਾਹੇ ਆਵਤ ਪਈਆ ਖੂਦੇ ਜਾਹੇ ਵਾਕੇ ਅੰਤਰ ਨਹੀਂ ਸੰਤੋਖ ਬਿਨ ਸੁਹਾਗਣ ਲਾਗੈ ਦੋਖ। ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਂ ਤੇ ਮਾਇਆ ਅੱਗੇ ਇਸ ਲਈ ਨਮਸਕਾਰ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਲੋਕੋ ਇਹ ਨਾ ਸਮਝਿਓ ਕਿ ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਮਾਇਆ ਅੱਗੇ ਝੁੱਕ ਗਏ ਨੇ। ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਝੁੱਕੇ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਪਰ ਦੁਨੀਆਂ ਨੂੰ ਇਸ ਕਰਕੇ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੈ ਧਨ ਸੁਹਾਗਣ ਧਨ ਆਖਦੇ ਨੇ ਮਾਇਆ ਨੂੰ ਰੱਬ ਨੂੰ ਵੀ ਧਨ ਆਖਦੇ ਨੇ ਰੱਬ ਦੀ ਬਣਾਈ ਹੋਈ ਮਾਇਆ ਨੂੰ ਇਸ ਲਈ ਧਨ ਆਖਦੇ ਨੇ ਧਨ ਸੁਹਾਗਣ ਮਹਾਂਪਵੀਤ ਤਪੇ ਤਪੀਸਰ ਡੋਲੇ ਚੀਤ। ਜੇ ਮਾਇਆ ਆਪਣੀ ਕਰਨੀ 'ਤੇ ਆ ਜਾਏ ਤਾਂ ਵੱਡਿਆਂ ਵੱਡਿਆਂ ਨੂੰ ਡੁਲਾ ਸਕਦੇ। ਅਜਾਮਲ ਡੋਲ ਗਿਆ ਵੀ ਇਸੀ ਖਿਆਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਿਰ ਵੇਸ਼ਵਾ ਕੋਲ ਚਲਾ ਗਿਆ। ਵੇਸ਼ਵਾ ਵਿਆਹ ਕੇ ਘਰ ਲਿਆਇਆ ਦੁਖੀ ਹੋ ਗਿਆ ਕਲੇਸ਼ ਹੋ ਗਿਆ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਬ ਦਾ ਨਾਮ ਵਿਸਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ। ਆਤਮ ਹੱਤਿਆ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਮਾਰਨ ਵਾਸਤੇ ਨਦੀ ਦੇ ਕੰਢੇ ਬੈਠਾ ਕਿ ਮੈਂ ਹੁਣ ਛਾਲ ਮਾਰਾਂ ਹੁਣ ਛਾਲ ਮਾਰਾਂ ਹਿੰਮਤ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦੀ। ਪਰ ਜਿਉਂ ਹੀ ਛਾਲ ਮਾਰਨ ਲੱਗਦਾ ਤਾਂ ਪਿੱਛੋਂ ਕੋਈ ਮੋਢੇ 'ਤੇ ਹੱਥ ਆ ਕੇ ਰੱਖਦਾ ਅਤੇ ਜਦ ਉਹ ਪਿੱਛੇ ਹੱਥ ਦੇਖਦਾ ਅਤੇ ਉੱਤੇ ਵੇਖਦਾ ਉਹ ਪਛਾਣਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਅਜਾਮਲ ਪਛਾਣਦਾ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਕੌਣ ਹੈ ਕਹਿੰਦਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਛਾਣੇਗਾ ਪਰ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਪਛਾਣ ਗਿਆ। ਕਿਉਂ? ਕਹਿੰਦੇ ਦੁੱਖ ਕਲੇਸ਼ ਸੰਤਾਪ ਰੋਗ ਐਸੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਦਾ ਚੇਤਾ ਭੁਲਾ ਦਿੰਦੀ ਹੈ ਦੂਸਰਾ ਕੀ ਚੇਤਾ ਰਹੇਗਾ।
कहिंदे तेरी गलती नहीं है, तू मैनू भुल गया है। क्योंकि दुख कलेश अपने आप की भी सुरत भुला देंदी है, तू अपना आप भुली बैठा है, तू मैनू की पछाणेगा। अजामल कहिंदा फिर भी दस तू मैनू रोकिया, तू है कौन है। फिर वह मंत्र पढ़ के सुनाउंदा है वेदां दे के मंत्र तेनू किन्ने कंठ कराए सी। अजामल उहदे पैर फड़ लैंदा है, उसी अजामल दा विद्या गुरु, विद्या देण वाला उहदा शास्त्री। कहिंदे बाबा तू कित्थे आ गया, तू मैनू विद्या की दात दित्ती। कहिंदे मैं तेनू विद्या की दात इसलिए नहीं दित्ती सी कि उम्र दे इस पड़ा ते आके तू नदियां विच छाल मारे ते अपने कीमती शरीर जीवन नू खतबा करें। कहिंदा नहीं शास्त्री, मैं परेशान बहुत हाँ, दुखी बहुत हाँ, मैं अपने माड़े कर्म कर ले, मैनू कुछ हुण सुझदा नहीं। कहिंदे क्यों नहीं सुझदा, कहिंदे यही ते नहीं पता क्यों नहीं सुझदा। वो शास्त्री कहिंदा तू नारायण नू भुल गया इसलिए तेनू नहीं सुझदा, जे वह चेते हुंदा ते तेनू सारी सुझी हुंदी। कहिंदे हुण ते चेते ही नहीं हुंदा, कहिंदे हुण ते मन दे उत्ते इन्नी मैल चढ़ गई, हुण नहीं चेते हुंदा, नहीं टिकिया जांदा मन। लख जतन कीता टिकाउण दा, मन नहीं टिकदा, उचाट होके भजदा मरण वल, बार बार भजदा। उहने कहा फिर सारी गल्लां छड, तेरे घर जिहड़ी अगली औलाद पैदा होएगी उहदा नाम मेरे तों रखवा ली, फिर देखदे आं की बणदा। उहने कहा ठीक है भाई, हुणे नहीं मरदा फिर ठीक है, मैनू मेरा शास्त्री मिल गया जिन्हें मैनू वेदां दा ज्ञान दिता है, मैं गल मान लां। उस्ताद नूं दित्ती हुई विद्या दा जिहड़ा फर्ज हुंदा है ना, जिहड़ी फीस हुंदी है, उह उस्ताद दे हुक्म दी पालना हुंदी है। सब तो पहली वेदां दे विच पहला ऋग्वेद दे विच सब तो पहला यही उपदेश है गुरु दा कि गुरु कौन है ते गुरु दी दित्ती हुई शिक्षा दा जिहड़ा फल है वह की है। कहिंदे उह ना दमड़े ने, ना पैसा है, ना कुछ है, गुरु अपनी मर्जी नाल जो मर्जी मंगे देण वाला, विद्या अपनी मर्जी नाल जो मंगे, पर शिष्य दी पहली दक्षिणा जिहड़ी दित्ती हुंदी है ऋग्वेद कहिंदा है वह अपने उस्ताद दा हुक्म मन्नी हुंदी है कि जो उन्हें कहता उन्हूं सत करके मन लेना, यह सब तो पहली दक्षिणा हुंदी है। अजामल समझ गया, पढ़िया होया सी, घर दे विच औलाद पैदा हुई ते उस्ताद ने कहा कि इहदा नाम हुण नारायण रख दे ते बेफिक्र होके जी जाओ। नारायण नाम रख दिता, रब का नाम नहीं सी चेते आउंदा, नहीं सी जपया जांदा, पर पुत्तर दे बहाने पुत्तर नूं बुला बुला के जपदे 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 मन निर्मल हो गया, निर्मल हो गया। बस अज गुरु अर्जुन साहब बस यही कह रहे हैं, मन कलेशां विच, दुखां विच, संताप विच, नफे नुकसान विच, दुनिया के कार विहार दे विच उचाट पएगा, वार वार उचाट पएगा, पर कदी पार ब्रह्म परमेश्वर दे नाम नूं नहीं भुलना। इस करके नाथ कछू ना जानो, मन माया कै हाथ बिकानो, ये मन नहीं टिकेगा, बिकया होया ये नहीं टिक सकदा। तुम कईयत हो जगत गुर स्वामी, हम कईयत कलयुग के कामी, नहीं जपया जांदा, मैं कलयुग दा कामी हाँ। फिर गुरु अर्जुन साहब कहिंदे ठीक है भाई, एक कम कर लै, नहीं मन टिकदा ना टिके, तू बस हर आराधना जाना रे, हर हर गुर गुर करता रे। तेरा मन नहीं भी लग रहा, मन तेरा सौ ख्यालां विच है, तू जपना ते शुरू कर पाई, ख्यालां दे विच ही जपी जा। जपदियां होया एक दिन ऐसी कृपा वपरेगी, ख्याल मनफी हो जाणगे, जपदा होया तेरे अंदर, जपना होया तेरे अंदर वसना शुरू हो जाएगा। पर जे नहीं जपेंगा तो फिर हर बिसरत सदा खुआरी, ताको धोखा कहा व्यापै जाको। तो गुरु नानक साहब जी का बचन पढ़ते हैं, ना ओह मरह ना ठगे जाहे, जिनकै राम वसै। वो नहीं मरते फिर, उन्होंने मौत का डर नहीं है, वो बार बार मौत के भाव च नहीं मरते, ना ठगे जाते हैं फिर जमा तो। साहिब जी अगे ये राहो दी तुक है, बिन सिमरन ज्यो जीवन बलना, सर्प जैसे अर जारी, नव खंडन को राज कमावै, अंत चले गो हारी। अंत वेले ते धोखा ही मिलिया ना, है जाने ये है शब्द का अंतरी भाव,
ਇਹ ਅੱਜ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਅੱਜ ਤੇ ਜਪਣਾ ਧੋਖਾ ਤੇ ਉਸ ਦਿਨ ਮਿਲਣਾ ਜਦ ਇੱਥੋਂ ਰੁਖਸਤ ਕਰਨਾ। ਉਹਨੂੰ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਭਾਵੇਂ ਨਵ ਖੰਡਾਂ ਦਾ ਤੂੰ ਰਾਜ ਕਮਾ ਲਿਆ ਪਰ ਅੰਤ ਚਲੇ ਗੋ ਹਾਰੀ, ਅੰਤ ਤੂੰ ਹਾਰ ਕੇ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਤੈਨੂੰ ਹਾਰਨ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ, ਕਹਿ ਕਬੀਰ ਜੀਤ ਕਹਿ ਹਾਰ, ਬਹੁਵਿਧ ਕਹਿਓ ਪੁਕਾਰ ਪੁਕਾਰ। ਮੈਂ ਪੁਕਾਰ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਲੋਕੋ, ਜੀਤ ਤੇ ਹਾਰ ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਜਿੱਤ ਵੀ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੇ ਹਾਰ ਵੀ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਤੇ ਜਿੱਤ ਕਿਵੇਂ ਹੈ? ਜਿੱਤ ਇਵੇਂ ਹੈ, ਗੁਣ ਨਿਧਾਨ ਗੁਣ ਤਿੰਨ ਹੀ ਗਾਏ, ਜਾ ਕੋ ਕਿਰਪਾ ਧਾਰੀ ਸੋ ਸੁਖੀਆ, ਧਨ ਉਸ ਜਨਮਾ ਨਾਨਕ ਤਿਸ ਬਲਹਾਰੀ। ਉਹੀ ਸੁਖੀਆ ਹੈ ਜਿਹਨੇ ਆਖ ਦਿੱਤਾ ਤੁਰਕੀ ਬਾਣੀ ਆਈ ਤਿੰਨ ਸਗਲੀ ਚਿੰਤ ਮਿਟਾਈ। ਸੋ ਸੁਖੀਆ ਧਨ ਉਸ ਜਨਮਾ, ਉਹਦਾ ਉਹ ਜਨਮ ਪ੍ਰਵਾਨ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਉੱਤੇ ਪ੍ਰਭੂ ਨੇ ਕਿਰਪਾ ਕੀਤੀ ਤੇ ਉਹਨੇ ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਨਾਮ ਜਪ ਲਿਆ, ਕਿਰਪਾ ਦਾ ਪਾਤਰ ਬਣ ਗਿਆ। ਤੇ ਪਾਤਰ ਵੀ ਬਣਿਆ ਜਾਂਦਾ ਕਿਰਪਾ ਦਾ, ਪਾਤਰ ਵੀ ਬਣਿਆ ਜਾਂਦਾ। ਜੇ ਬੱਚਾ ਨਾ ਰੋਏ ਤੇ ਮਾਂ ਉਹਨੂੰ ਲਾਡ ਨਾ ਲੜਾਏ, ਬੱਚਾ ਰੋਂਦਾ ਤੇ ਲਾਡ ਫਿਰ ਮਾਂ ਵੀ ਲੜਾਉਂਦੀ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਸਭ ਕੁਛ ਦਿੰਦੀ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਜੇ ਸੇਵਕ ਨਾ ਜਪੈ ਤੇ ਫਿਰ ਰੱਬ ਕਿੱਥੋਂ ਕਿਰਪਾ ਕਰੇਗਾ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਕਰੋ ਮਨੋਬਿਰਤੀਆਂ ਇਕਾਗਰ। ਆਓ ਜੀ, ਇਸ ਖੁਆਰੀ ਤੋਂ ਬਚਣ ਲਈ ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਸਿਮਰਨ ਚੇਤਾ ਇਹ ਸਦਾ ਹੀ ਰਹੇ। ਕਰੋ ਰਸਨਾ ਪਵਿੱਤਰ, ਆਖੋ ਜੀ ਵਾਹੇ ਗੁਰੂ ਵਾਹੇ ਗੁਰੂ ਵਾਹੇ ਗੁਰੂ ਵਾਹੇ ਗੁਰੂ ਵਾਹੇ ਗੁਰੂ ਵਾਹੇ ਗੁਰੂ ਵਾਹੇ